हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल करंटपुर में। दोस्तों, बात करने वाला हूं मैं आरआरबी एनटीपीसी टाइपिंग टेस्ट की। मैंने 2 वीडियोज़ डाल रखे हैं। अगर उनमें कोई समस्या है तो आप लोग मुझे कमेंट करके बता सकते हैं कि हमें समझ में नहीं आ रहा है। अब ये बात बताने वाला हूं मैं कीबोर्ड लेआउट की, कि इंग्लिश और हिंदी दोनों टाइपिंग अलग अलग कर सकते हैं आप लोग। जिसको हिंदी पसंद है, जो हिंदी जानता है वो हिंदी कर सकता है, और जो इंग्लिश जानता है वो इंग्लिश कर सकता है। जिसने अभी तक अपना टाइपिंग का फॉर्म फिल नहीं किया है वो ऑनलाइन लिंक से अपना टाइपिंग का फॉर्म फिल कर दे। अगर आपको हिंदी टाइपिंग करनी है तो ज़रूर फिल करना पड़ेगा, और अगर इंग्लिश टाइपिंग करनी है और आपको नहीं फॉर्म फिल करना है तो कोई दिक्कत नहीं है, डिफ़ॉल्ट इंग्लिश लैंग्वेज ही आपको टाइपिंग में मिलेगी। यहाँ पर आज बात करेंगे कि इंग्लिश और हिंदी टाइपिंग के लिए कीबोर्ड लेआउट क्या होना चाहिए। तो वीडियो में पूरे बने रहना लास्ट तक, और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। यहाँ पर बात बताएंगे आपको पूरी तरह से, बिल्कुल 100% श्योर होगी वो, कि कौन सा लेआउट आपको एग्ज़ाम रूम में मिलेगा और कौन सा नहीं मिलेगा। यहाँ पर आगे चलते हैं। देखिए, एक लेआउट ये हो जाता है, ये लेआउट है जो कि नॉर्मल सब कहीं मिल जाता है। नॉर्मल अपने आपके लोकल मार्केट में भी ये मिल जाएगा, लोकल मार्केट में भी मिल जाएगा। और यही आप लोग ध्यान से देख लीजिए, यही जो लेआउट है, यही लेआउट आपकी शायद आपकी कोचिंग में भी होगा। अगर आपकी हाई लेवल कोचिंग है जहाँ पर सिर्फ़ और सिर्फ टाइपिंग का ही काम होता है और उसका नाम अच्छा है, तो संभवतया जो कीबोर्ड लेआउट आपको एग्ज़ाम हॉल में मिलेगा वही उनके पास भी होगा। अदरवाइज़ जितने भी छोटी सिटी हैं वहाँ पर आपको यही लेआउट मिलेगा। अब इसमें अंतर क्या है, तो यहाँ पर एक बात जान लीजिए आप लोग। देखिए, यहाँ पर इसके इंटर का आकार देखिए, इसका इंटर उल्टे एल आकार का है। आप लोग ध्यान से देख लीजिए। और जो आपको लेआउट मिलने वाला है वो इस प्रकार का बिल्कुल नहीं मिलेगा। तो इस प्रकार के कीबोर्ड आप यूज ना करें, और इन कीबोर्ड में समय बर्बाद बिल्कुल ना करें। इसमें थोड़ा स्पेसिंग का भी अंतर रहता है। जो जितनी भी यहाँ पर आपको कीज दिखाई दे रही हैं, इन कीज में सभी में स्पेसिंग का भी अंतर रहता है, और साथ में इस शिफ्ट की स्पेसिंग का अंतर रहता है। यहाँ पर एक बटन, ये वाली बटन उठकर यहाँ पर ऐड हो जाती है, और जो इंटर की बटन है ये यहाँ तक फैल जाती है। तो काफ़ी अंतर होता है स्पेसिंग का, और इससे टाइपिंग में काफ़ी इफ़ेक्ट पड़ता है। अगर शायद आपकी घर में आपने ये कीबोर्ड से टाइपिंग कर रखी है, और अगर आपकी 30 WPM ही निकलती है, 30 WPM ही निकल पा रही है, तो एग्ज़ाम हॉल में जब जाएंगे और आपका जो कीबोर्ड का लेआउट है वो चेंज होगा, तो संभवतया आपकी 30 WPM ना निकल पाए, आपकी 29 WPM ही रह जाए। तब आपको बड़ा दुख होगा कि 200-250 रुपये का हम कीबोर्ड लेकर टाइपिंग करते रहे, और अगर 200-250 और लगा देते, 500 रुपये तक का कीबोर्ड लेकर ओरिजिनल अगर उससे टाइपिंग करते तो शायद संभवतः निकल जाता। चलिए, अब बात बता दें आपको कि कौन सा कीबोर्ड आप लोगों को लेना है टाइपिंग करने के लिए। तो यहाँ पर देखिए, ये है HP कंपनी का कीबोर्ड है। मैं जो अभी आपको दिखा रहा हूँ HP कंपनी का है। आप HP का भी ले सकते हैं, देखिए HP का भी ले सकते हैं, डेल का भी ले सकते हैं, लॉजिटेक का भी ले सकते हैं, लॉजिटेक। लेकिन लॉजिटेक में 2 प्रकार के आते हैं, जैसा पीछे दिखाया मैंने वो भी, और जो ये दिखा रहा हूँ ये भी। और आपका TVS के आते हैं, ठीक है। काफ़ी सारी जैसे iBall के भी आते हैं, अगर आपको मिल जाए। काफ़ी सारी कंपनियां हैं। लेनेवो के आते हैं, ठीक है दोस्तों, लेनेवो के भी आते हैं। तो यहाँ पर काफ़ी सारी कंपनियां जो कि ये जो लेआउट है कीबोर्ड का जो ये लेआउट है ये बनाती हैं। यही सेम लेआउट आपके लैपटॉप में जो इनबिल्ट होता है कीबोर्ड, वही लेआउट होता है सेम। इस लेआउट का नाम क्या है दोस्तों, तो इंस्क्रिप्ट इसका नाम है, इंस्क्रिप्ट।
इस लेआउट को इंस्क्रिप्ट कीबोर्ड बोलते हैं। और अगर जनरल लोकल भाषा में अगर कहें या आपके शहर की मार्केट की भाषा में तो इसको मल्टीमीडिया कीबोर्ड भी बोलते हैं। तो अगर आप जाएं और अगर उसको दुकानदार को इंस्क्रिप्ट समझ में नहीं आ रहा है कि इंस्क्रिप्ट लेआउट क्या होता है, तो आप लोग कह दें कि मल्टीमीडिया। ठीक है दोस्तों, मल्टीमीडिया कीबोर्ड हमको चाहिए, तो वो यही वाला आपको निकाल कर देगा। और एक बार चेक ज़रूर कर लें, आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए। यहाँ पर विशेषता इसका ध्यान देना है कि अगर आपने इंटर ये सीधा लंबा वाला ले लिया तो आपको यही लेआउट मिलेगा। अदरवाइज़ आपने अगर उल्टा एल आकार का इंटर ले लिया तो वो नहीं, आपको ये लेआउट नहीं मिलेगा। और एग्ज़ाम में भी दोस्तों ये समझ लीजिए कि 99.99% आपको एग्ज़ाम हॉल में यही लेआउट मिलने वाला है। तो विशेष तौर पर ध्यान रखना आप लोग कि आपको एनटीपीसी टाइपिंग जो आप प्रैक्टिस करना है वो इसी लेआउट में ही करना है। कोचिंग जाएं या फिर घर में करें, कोचिंग वालों से भी कह दें कि यहाँ पर आप लोग हमें इसी लेआउट पर टाइपिंग करवाइए जो लेआउट एग्ज़ाम हॉल में हमें मिलने वाला है। दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करना। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके सभी दोस्तों में शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।